नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। आज हम बात करेंगे कफ एंड कोल्ड। लेकिन सबसे पहले आज गणेश चतुर्थी है। गणेश चतुर्थी की हार्दिक बधाई, ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ। आज हम बात करते हैं कफ एंड कोल्ड। बदलते मौसम के साथ अक्सर हमें कफ एंड कोल्ड की शिकायत हो जाती है। सर्दी जुकाम एक आम लक्षण है। बदलते मौसम के साथ नाक बहना, कफ हो जाना। दोस्तों, यह आपको जान लेना चाहिए कि जब आपको कोल्ड होगा, सर्दी जुकाम होगा, तो अक्सर आपको बुखार नहीं होगा। अगर आपको बुखार आ जाता है तो आप समझ लें कि आपको थोड़ा सा बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है। चिंता की बात नहीं है, होम्योपैथी में इसका कारगर इलाज है। और यही सर्दी जुकाम जब कुछ दिन बीतता है, 1 सप्ताह 10 दिन हो जाता है, तो वही जो पानी जैसा झड़ता है नाक से, वो जुकाम धीरे धीरे मोटा होता जाता है और वह कफ के रूप में, जिसको हम लोग कफ कहते हैं, वह बलगम के रूप में खांसने पर निकलता है, जिसे हम लोग खांसी कहते हैं। तो आइए जानते हैं कि होम्योपैथी में सर्दी जुकाम का कारगर इलाज क्या है। सबसे पहली दवा जो हम बताने जा रहे हैं वो है एकोनाइट 30। एकोनाइट फर्स्ट स्टेज ऑफ एनी इन्फेक्शन में आप इसको दे सकते हैं। सर्दी जुकाम है तो आप इसे एकोनाइट 30 5-5 बूंद 3 बार दे सकते हैं। अक्सर देखते होंगे कि 1 से 12 साल के बीच के जो बच्चे हैं, उनका इम्यूनिटी सिस्टम थोड़ा वीक होता है, स्टेबल नहीं होता है। ऐसे में उनको अक्सर बदलते मौसम के साथ सर्दी जुकाम एक आम लक्षण उन लोगों में देखने को मिलता है। वहाँ पर आप एकोनाइट 30। दूसरी दवा एलियम सिपा 30। एलियम सिपा सर्दी जुकाम का मुख्य दवा है, सर्वोत्तम औषधि जिसको कहा जाए तो वो दवा है आपको एलियम सिपा 30। बहते नाक का सर्वोत्तम दवा एलियम सिपा 30। तीसरी दवा है आर्सेनिक आयोडेटम। आर्सेनिक आयोडेटम, जिसको शॉर्ट में हम लोग आर्स आयोड भी बोलते हैं, यह बहुत ही कारगर दवा है। अगर आपको ऐसा लगता है कि किसी तरह का इन्फेक्शन या फिर बैक्टीरियल ग्रोथ हमारे लंग्स में हो गया है, तो आप वहाँ पर आर्सेनिक आयोड दे दीजिए। आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपका बहुत ही कारगर इलाज होगा। आपको उन सारी लक्षणों से जो आपको तकलीफ़ दे रही है उससे आप मुक्ति पा जाएंगे। चौथी दवा जो हम बात करने वाले हैं कि पल्साटिला 30। बलगम ज्यों-ज्यों मोटा हो जाता है उसमें एक पीलापन आ जाता है। जब आप खांसते हैं तो बलगम के रूप में पीला बलगम आता है, तो वहाँ पर आप पल्साटिला 30 दीजिए। बहुत ही कारगर दवा है। पल्साटिला 30 देने के बाद आपको हमेशा कफ निकल जाएगा और आपको राहत मिलेगी। 5वीं दवा मैं बताऊंगा ब्रोनिया। ब्रोनिया को खांसी का सर्वोत्तम दवा कहा जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। ब्रोनिया बेहद ही असरकारक दवा है। यह हमारे लंग्स को साफ रखता है। बलगम अगर लंग्स में है तो उसको निकालता है। और सबसे बड़ी बात है कि अगर खांसी के साथ, अगर आपका खांसी पुराना हो गया है या खांसी लंग्स में जम गया है, तो अक्सर आप देखेंगे कि आपको खांसी के साथ सर दर्द होगा। ऐसे लक्षणों में ब्रोनिया 200 5 बूंद सुबह शाम आप लें तो आपको खांसी में जो सर दर्द होता है उसमें आपको आराम मिलेगा। छठी दवा मैं बताऊंगा काली बाइक्रोम। काली बाइक्रोम दवाई जो है, 5वीं दवा काली बाइक्रोम जो है बेहद ही कारगर दवा है। यह हमारे लंग्स के एल्वियोली पर काम करता है। हमारे लंग्स में जो फंसे हुए कफ हैं, म्यूकस हैं, उसको निकाल देता है। काली बाइक्रोम खांसी के लिए बहुत ही उपयोगी दवा है। खासकर बूढ़े लोगों में यह दवा बेहद ही कारगर है। छठी दवा रूमेक्स क्रिस्पस। जैसे गले में जब आप खांसी करते हैं, या कई बार होता है क्या कि ज़ोर से सांस लिए तो आपको खांसी आने लगती है, जिसको कहा जाता है मेडिकल लैंग्वेज में
टिकलिंग सेंसेशन जब होता है थ्रोट में, गले में, तो वहाँ पर रूमेक्स आप 30 चला सकते हैं। बहुत ही कारगर औषधि है यह। उसके बाद क्या होता है, कई बार आप देखते होंगे कि बच्चे जो नवजात शिशु हैं, जिनका उम्र 1 साल है, 1.5 साल है, 2 साल है, ऐसे बच्चों में रात में नाक जाम हो जाता है, जैसे नेसल, जिसको हम लोग बोलते हैं नेसल ब्लॉकेज। तो वहाँ पर आप सैम्ब्यूकस निग्रा 30, ये बहुत ही कारगर दवा है। सैम्ब्यूकस नेसल ब्लॉकेज की सर्वोत्तम दवा है, वहाँ पर इसे दें, बहुत ही फ़ायदा होगा और बहुत ही लाभ पहुँचाएगा। नेसल ब्लॉकेज में यह बहुत ही अच्छी दवा है। एक दवाई और है, आपको मैं बताऊं, स्पोंजिया टोस्टा 200 आप खांसी में दें, या पुरानी खांसी में जहाँ बलगम ना निकलता हो, पेशेंट को अकबकाहट फील होता हो, वैसे पेशेंट में जो थोड़ा सा कमज़ोर हो, वहाँ पर स्पोंजिया आप देंगे तो उनका कफ निकाल देगा ये दवाई। इसको एज ए एक्सपेक्टोट्रेंट आप ये दवाई दे सकते हैं। ये एक तरह का कहिए तो ब्रोंकोडायलेटर है और बहुत ही अच्छा दवा है स्पोंजिया टोस्टा। और सारी भी दवाइयाँ हैं, और अगर आप खांसी से बहुत दिनों से पीड़ित हैं तो मैं तो ये कहूँगा कि आप अपना बलगम का जांच ज़रूर करा लें। और आज का मैं विशेष टिप्पणी यह करना चाहूँगा कि अगर आप चाहें कि आप एक ही जगह एक कप सिरप के रूप में दवाई लें, तो मैं आपको यहाँ मेरे पास है, हम लोग इसे बहुत प्रिस्क्राइब्ड भी करते हैं, आपको दिख रहा होगा, कफ एड सिरप, वैक्सन कंपनी ये बनाती है। ये बहुत ही कारगर दवा है, आप इसे लें, 1-1 चम्मच सुसुम पानी के साथ लेंगे तो आपको ये बहुत ही फ़ायदा करेगा। आज हम जान लेते हैं कि इसका कंपोजिशन क्या है। तो देखिए, इसका कंपोजिशन जो है, शायद आप पढ़ पा रहे होंगे, इसका कंपोजिशन जो है स्पष्ट नहीं दिखेगा, फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसका जो कंपोजिशन है वो है ब्राउनिया एल्ब, इपिकॉक, एंटिमटार्ट, फॉस्फोरस, ड्रोसेरा, जस्टिसिया। यहाँ पर मैं 2 बात कहना चाहूँगा कि पुराने खांसी में जहाँ पर हुपिंग कफ हो, वहाँ ड्रोसेरा बहुत ही लाभदायक दवा है। और एक जस्टिसिया, मैं आपको आगे भी मैं बनाऊँगा इस पर, कफ पर, तो वहाँ पर हम जस्टिसिया का चर्चा करेंगे, आप देखेंगे। और एक है दवा एंटिमटार्ट, जहाँ पर बच्चों में रेटलिंग साउंड ऑफ चेस्ट आता है, घड़घड़ाहट हो, चेस्ट में बहुत ज़्यादा घड़घड़ाहट, वो माँ भी फील कर लेती है। नवजात शिशु में 2-4 महीने 6 महीने के बच्चों में आप देखेंगे कि घड़घड़ाहट होगा। हम लोग जब स्टेथोस्कोप लगाते हैं तो वहाँ पर एक रेटलिंग साउंड आती है, तो वहाँ पर यह दवा एंटिमटार्ट बहुत ही लाभदायक दवा है। तो कुल मिलाकर यह कंपोजिशन बहुत ही अच्छा है और आप इसे ले सकते हैं, बेहद ही कारगर दवा है। आप इसको 1-1 चम्मच 3 बार लेंगे, आपको बहुत ही लाभ होगा। आगे मैं कफ पर एक विशेष सिर्फ कफ के लिए बनाऊंगा, जो आगे मैं ये इस वीडियो पर काम कर रहा हूँ, मैं उस पर बनाऊंगा, तो वहाँ पर विस्तृत और भी कई दवाइयों की जानकारियाँ आपको दूंगा। धन्यवाद। प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको पुनः धन्यवाद।